गुड मॉर्निंग PP2 क्लास। हाउ आर यू बेटा, कैसे हैं आप सब। आज बेटा आपकी इंग्लिश की क्लास में हम टॉपिक करेंगे साउंड ऑफ ए। साउंड ऑफ ए, साउंड ऑफ ए में 1 बाय 1 हम अलग अलग साउंड कर चुके हैं, जैसे एडी साउंड, एजी साउंड, एन साउंड, एटी साउंड और एपी साउंड। ओके, 1 बाय 1 करके आज हम 2 साउंड एक साथ लेके चलेंगे। एडी साउंड और एजी साउंड आज एक साथ करेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कौन कौन से साउंड करेंगे हम आज, रिपीट करेंगे। ए डी साउंड, ठीक है। नेक्स्ट है ए जी साउंड। साउंड कौन कौन से कर रहे हैं हम साउंड ऑफ ए में, ए डी साउंड, ए जी साउंड। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं, ध्यान दीजिएगा। डी प्लस ए डी। डी क्या है? डी बेटा हमारा लेटर है, अल्फाबेट है। प्लस एडी क्या है? एडी हमारा साउंड है। एडी हमारा साउंड है। साउंड ऑफ ए में एडी हमारा साउंड है। डी लेटर प्लस एडी, लेटर प्लस साउंड। क्या है ये? डी है हमारा लेटर, एडी है हमारा साउंड। तो लेटर प्लस साउंड इक्वल टू वर्ड। लेटर प्लस साउंड, लेटर और साउंड मिलके बेटा वर्ड बनाते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट क्या है? लेटर, तो हम लेटर को राइट करेंगे डी, हम डी को राइट करेंगे प्लस एडी। प्लस, ये हमने प्लस कर दिया है, प्लस का साइन हम यहाँ नहीं लगाएंगे, इनको इकट्ठा करके लिखेंगे, ठीक है, ज्वाइन करने को। डी लेटर प्लस एडी साउंड इक्वल टू वर्ड, कि लेटर और साउंड मिलके वर्ड बनाते हैं। डी प्लस एडी, डी एडी डैड। वर्ड क्या बना हमारा? डैड, डी एडी डैड। नेक्स्ट है एल प्लस ए डी। हमने क्या राइट किया है? एल प्लस ए डी। एल है हमारा लेटर, एडी है हमारा साउंड, और इनसे मिलके जो बनेगा वो बनेगा वर्ड। एल फर्स्ट लेटर है, एल राइट करेंगे। नेक्स्ट प्लस एडी। नेक्स्ट क्या किया हमने? प्लस किया है एडी। एल प्लस एडी, लेटर प्लस साउंड इक्वल टू वर्ड, एल ए डी लैड। एल ए डी लैड। नेक्स्ट है एस प्लस एडी, एस प्लस एडी। एस फर्स्ट लेटर राइट करेंगे, फिर साउंड राइट करेंगे, तो ये वर्ड बन गया हमारा, ठीक है। एस प्लस ए डी, एस ए डी सैड। वर्ड क्या बना हमारा? एस ए डी सैड। ये है हमारे फर्स्ट लेटर। सेकंड क्या है? ए डी, ए डी, ए डी। ये क्या है बेटा? ये है हमारे साउंड इक्वल टू वर्ड, सॉरी, डी ए डी डैड, डी ए डी डैड। एल ए डी लैड, एल ए डी लैड। एस ए डी सैड, एस ए डी सैड। तो ये है बेटा हमारा ए डी साउंड। ध्यान दीजिए PP2 क्लास, बोर्ड पे ध्यान देंगे। ओके, अब सेकंड साउंड
AG साउंड। अभी हमने किया है AD साउंड, AD साउंड। सेकंड है हमारा AG साउंड। अब हम करेंगे राइट AG साउंड। B प्लस AG इक्वल टू BAG। ओके, तो B क्या है? हमारा लेटर है, AG हमारा साउंड है और BAG बैग हमारा वर्ड है। लेटर साउंड इक्वल टू बैग वर्ड। लेटर और साउंड मिलके वर्ड बनाते हैं, तो बैग बन गया हमारा वर्ड BAG बैग। B प्लस AG BAG बैग, B प्लस AG BAG बैग। W प्लस AG, W प्लस AG, WAG, W प्लस AG इक्वल टू WAG वैग, WAG वैग। क्लियर? T प्लस AG, T प्लस AG, TAG वर्ड क्या बना? TAG टैग, TAG टैग। फर्स्ट है हमारा B प्लस AG BAG बैग, BAG बैग। W प्लस AG WAG वैग, WAG वैग। T प्लस AG TAG टैग, TAG टैग। PP2 क्लास, आज हमने क्या किया है? 2 साउंड्स किए हैं। साउंड ए में AD साउंड एंड AG साउंड। क्लियर है? तो आपने अपनी इंग्लिश की नोटबुक में साउंड ऑफ ए टॉपिक डालना है और दोनों ही साउंड आपने राइट करने हैं, AD साउंड एंड AG साउंड। ठीक है? AD के ऊपर आप AD साउंड AD राइट करके सर्कल करेंगे और AG के ऊपर AG को राइट करके सर्कल करेंगे। ठीक है? D प्लस AD डैड, L प्लस AD लैड, S प्लस AD सैड। ये है आपका AD साउंड। B प्लस AG बैग, W प्लस AG वैग, T प्लस AG टैग। ये है आपका AG साउंड। ठीक है? तो आपने इनको राइट करना है नोटबुक में एंड लर्न करना है। थैंक यू।